अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ आप लोग की खिदमत में। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो को आप लोग आखिर तक देखते रहिएगा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि वीडियो क्यों इंपॉर्टेंट है। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। आज मैं आप लोगों के साथ जो वीडियो शेयर कर रहा हूँ वो है कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट के हवाले से। कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट आप इसमें डाउनलोड कर सकते हो। आप कॉपीराइट फ्री साउंड्स डाउनलोड कर सकते हो, कॉपीराइट फ्री वीडियोस डाउनलोड कर सकते हो। सो दोस्तों, आप लोगों ने सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में आना है। यहाँ पर आप लोगों ने सर्च कर देना है मैक्स किट आप लोगों ने दोस्तों सर्च कर देना है। यहाँ पर मैक्स किट सर्च करोगे तो दूसरी बात कि ये बिल्कुल ही कॉपीराइट फ्री है। आप लोगों को कोई कॉपीराइट इशू, कॉपीराइट क्लेम नहीं आने वाला। यहाँ पर आप लोगों के सामने बहुत सारी कैटेगरीज ओपन हो जाएगी, स्टॉक वीडियो, स्टॉक म्यूजिक, स्टॉक फुटेजेस। तो अगर आप अपनी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो, फ्री साउंड इफेक्ट, मैं साउंड इफेक्ट पे क्लिक करता हूँ। साउंड इफेक्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरे सामने बहुत सारी कैटेगरीज आ चुकी है। आप जिस भी कैटेगरी का साउंड इफेक्ट में डाउनलोड करना चाहता हूँ, फर्स्ट करें मैं गेमिंग का डाउनलोड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर गेमिंग से रिलेटेड बहुत सारी कैटेगरीज आप लोगों के सामने आ चुकी है। तो क्योंकि मेरा टेक से रिलेटेड चैनल है, फर्स्ट करें मैं टेक से रिलेटेड डाउनलोड करना चाहता हूँ तो मैं टेक्नोलॉजी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर सारी कैटेगरीज आ चुकी है। जिस तरह मैं क्लिक वाला डाउनलोड करना चाहता हूँ तो मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर लिखा है कि व्यू ऑन इनविटो एलिमेंट्स। तो ये पेड नीचे आप लोगों ने आना है। ये नीचे जो है, ये जिस पे ये नहीं लिखा हुआ कि व्यू ऑन इनविटो एलिमेंट्स, तो इस पे आप लोगों ने क्लिक करना है। पर मैं क्लिक करूँगा तो मेरी जो साउंड इफेक्ट है वो डाउनलोड हो जाएगी। आप स्टॉक वीडियो भी डाउनलोड कर सकते हो यहाँ से। तो दोस्तों, अगर आप लोगों के साथ ये मैंने मुनासिब शेयर करना मुनासिब समझा। यहाँ से दोस्तों आप स्टॉक पे वीडियो पे क्लिक करोगे, स्टॉक वीडियो, तो आप लोगों के सामने बहुत सारी रिलेटेड कैटेगरी से रिलेटेड मिल जाएगी। वर्टिकल, लाइफस्टाइल, बिजनेस, बहुत सारी जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है। कोई कॉपीराइट इश्यू आप लोगों को नहीं आने वाला। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इस चैनल पर आप लोगों को इस तरह के कंटेंट मज़ीद मिलते रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।